दिक्कत है ये हमको 6 महीना हो गया, जून से दिक्कत थी। जून से बैठ जाइए। जून से ही मुझे दिक्कत थी, मतलब जून से ही। हाँ। और ये आपकी तीसरी सेटिंग थी अभी? हाँ, पहले से कैसा है? पहले से बहुत, मतलब 90% तो ठीक हो गया है। 90% हाँ, अल्ट्रासाउंड से पहले? हाँ, पहले से तो बहुत ठीक है। अब मैं दवा बंद हो जाए बस। नहीं, दवा तो आपको लगभग मोस्ट बंद ही हो गई है। पेन किलर बंद हो जाए, पेन किलर नुकसान हार्मफुल है। हाँ। आप लोग खुद डॉक्टर है तो उसके बारे में जानते हैं, तो हाँ। दवा खा के कब तक दर्द दूर होगा आदमी का। तभी तो दवा की जरूरत हाँ। नहीं पड़ रही होगी। हाँ, अब नहीं, मैं उधर 2 दिन पड़ा था दर्द, अच्छा। लेकिन अब ठीक है। ठीक है। ठीक है। ये लाइन ठीक ही हो गया है। जो ऊपर नीचे था बराबर ठीक है। पेट को आराम से, धीरे धीरे, नहीं, जल्दी हुए नहीं। यही था ना तो? दिक्कत नहीं ना? नहीं। बैठ गर्दन कर दे, बंद करके उंगली बंद दिक्कत नहीं ना? नहीं। दिक्कत नहीं ना? नहीं। सेट ही रहेगा। ठीक है। इधर शरीर ढीला हो जाता है, टाइट उठा के सही है ना? सीधा रखिए। या पैर एकदम सीधा रखें। अच्छा। हमारा तीसरा सेटिंग है। हाँ। दिक्कत नहीं ना? नहीं। बताना चाहिए किधर पकड़। सही ढीला रखिए। दिक्कत नहीं? नहीं। उठ जाए। और नीचे नीचे नहीं। अच्छा, नीचे से।
ढीला करिए, ढीला। और तुम लोग क्या करना कोनी है? अंदर करेगा। कौन? हाँ वो अंदर। गर्दन ऊपर रहेगा, ठीक? कोनी अंदर रहेगा, नहीं खड़े रहेगा, ठीक? कोनी अंदर रखिए। कौन ऊपर मत कर। पैर मत हिले, ठीक? चप्पल नहीं है। ठीक है। दिक्कत नहीं ना? नहीं, ठीक है। अब बैठते। बस अभी कैसा है? अब ठीक है, एकदम नहीं दर्द एकदम नहीं है। ये भी थोड़ा सा बैठा हुआ लग रहा है। हाँ, यही वाला, हाँ इसी हाँ वाला हाँ से। हाँ हाँ हाँ। ले। अभी छुट्टी में हाथ रखिए। सीधा रखिए। अब देखिए। समय नहीं, समय नहीं। उठ जाए?